हे गाइस, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल हेल्थ एंड मेडिसिन टॉक पर। मैं हंसिका और आज के इस वीडियो में मैं बात करूंगी बच्चों में सूखी खांसी में इस्तेमाल किए जाने वाले सिरप एस्थाकाइन डीएक्स जूनियर के बारे में। आज के इस वीडियो में हम डिटेल में बात करेंगे कि एस्थाकाइन डीएक्स जूनियर के फ़ायदे क्या क्या हैं, बच्चों में इस सिरप का इस्तेमाल कब और क्यों किया जाता है, इसकी खुराक और इस्तेमाल करने के तरीके और इसके साइड इफ़ेक्ट्स के बारे में भी हम बात करेंगे। पर उससे पहले जल्दी से वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दें। तो आइए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, सबसे पहले बात करते हैं इसके पैकिंग और प्राइस के बारे में। तो ये कुछ इस तरह की 60 ml की बॉटल पैकिंग में आता है और 60 ml के लिए इसका मार्केट प्राइस इस समय 60 रुपये 50 पैसे है और मैनकाइंड फार्मा द्वारा इसे बनाया गया है। बात करें इसमें मौजूद इंग्रेडिएंट्स के बारे में तो इसमें डेक्समेथोर्फेन हाइड्रोब्रोमाइड 5 mg में, फेनाइलएफ्रीन हाइड्रोक्लोराइड 2.5 mg में और क्लोरफेनिरमाइन मैलिएट 1 mg की मात्रा में पाया जाता है। दोस्तों, एस्थाकाइन डीएक्स जूनियर आमतौर पर बच्चों में होने वाली सर्दी, जुखाम, खांसी, सूखी खांसी आदि को ठीक करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। इसमें मौजूद डेक्समेथोर्फेन हाइड्रोब्रोमाइड दिमाग में खांसी की एक्टिविटी को कम करता है। डेक्समेथोर्फेन एंटीटर्सिव कैटेगरी से रिलेट करता है। इसमें मौजूद फेनाइलएफ्रीन हाइड्रोक्लोराइड बंद नाक को खोलने में मदद करता है और ये ब्लड वेसल्स पर रिसेप्टर को उत्तेजित करता है और इस वजह से ब्लड वेसल्स का संकुचन होता है और ये बंद नाक को खोलकर सांस लेने में होने वाली तकलीफ़ को कम करती है। इसमें मौजूद क्लोरफेनिरमाइन मैलिएट साइनस के प्रेशर या कंजेशन को ठीक करता है। ये बहती नाक, गले और नाक में होने वाली खुजली, आँखों में पानी आना, छींक या एलर्जिक लक्षणों को ठीक करने में मदद करती है। अब बात करते हैं कि बच्चों में इस सिरप का इस्तेमाल कैसे किया जाता है। तो अलग अलग उम्र और वज़न के हिसाब से इसकी खुराक भी अलग अलग हो सकती है, इसीलिए इसके इस्तेमाल से पहले आप बच्चों के डॉक्टर से परामर्श ज़रूर ले लें। दोस्तों, बात करें इसके साइड इफ़ेक्ट्स के बारे में तो यदि इसको सही खुराक में बच्चों में इस्तेमाल किया जाए तो इसके कोई साइड इफ़ेक्ट्स नहीं दिखाई दिए हैं। पर यदि बच्चे को इसके किसी इंग्रेडिएंट से एलर्जी हो या ओवरडोज दे दी जाए तो इसके सीवियर साइड इफ़ेक्ट्स हो सकते हैं, इसीलिए इसको इस्तेमाल करने से पहले अपने बच्चों के डॉक्टर से परामर्श ज़रूर ले लें। तो दोस्तों, ये तो थी छोटी सी जानकारी बच्चों में खांसी में इस्तेमाल किए जाने वाले बेहतरीन सिरप एस्थाकाइन डीएक्स जूनियर के बारे में। आई होप आप लोगों को पसंद आई होगी।